बैठ जाओ भाई। आगे होके बैठो। आगे होके बैठो, कमर में हाथ डाल लो, सर रख लो मेरे कंधे पे। रख लेना, हाथ यहाँ रख लेना, दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। नहीं थोड़ा और पीछे हो, पीछे हो, हाँ सर यहाँ रख लेना, ठीक है, तो दिक्कत नहीं होगी आपको। वरना ऐसे भगाने में ना मुझे भी डर लग रहा है।